ओम। मैं जयशंकर, पतंजलि पीठ हरिद्वार। अब मैं दर्शकों को जानकारी देना चाहता हूँ हिचकी हिकअप कैसे हम ठीक करें। हिचकी होता है जैसे भाई जी का हिचकी होता है, कब से क्या होता है भाई जी? हाँ, इनको पिछले 10-15 मिनट से लगातार इसी तरह हो रहा है, परेशान है। तो 15-20 मिनट का अभी इसको हिचकी हो रहा है, लेकिन मैंने देखा ऐसे 1-2 दिन से भी 3 दिन से भी जिनको भी हिचकी होता है, महीना भर भी हिचकी रहता है। और जब हम हवा रुक जाता है जो फेफड़े का जो नली में, जो सांस नली में, तो ये हिचकी होता है। तो इसका हम कैसे ठीक करें? सबसे इजी रास्ता है जो हम अंतर्कुंभ करते हैं, अर्थात सांस लेंगे धीरे धीरे और अपना अपना सामर्थ्य से रुकते हैं तो हिचकी ठीक हो जाता है। तो आप पहले भाई जी जो हिचकी होता है, पहले धीरे धीरे ना नाक से सांस लोगे, गर्दन सीधा करके, फिर ऐसे रुकना है। रुको भाई, सांस धीरे धीरे ले लो, सांस भरो नाक से और अंदर रोक के रखो। गर्दन आगे झुकाओ, ऐसे रुकना है अंतर्कुंभ से। जितनी देर रुक सकते हो रुकना। Very easiest way we can remove hiccup only by antarkumbha, nothing else. So without medicine, without doing anything, we can remove it, hiccup, जिसको हम हिचकी बोलते हैं। ऐसे 2-4-6 बार करने से भी होता है, किसी को 2-4 बार भी होता है, किसी को 1 बार में 2 बार में ठीक भी हो जाता है। और जिनको साल भर का हिचकी होता है थोड़ा ज़्यादा दिन तक कर लेगा, और उज्जैन प्राणायाम भी कर लेगा इसका साथ। अब ठंडा आइटम नहीं खाएगा, ज़्यादा पानी पिएगा। और एक बार कर लो भाई, धीरे धीरे सांस लेना है, छोड़ना है, 1-2 बार सांस लेके छोड़ दो, इससे थकान मिट जाता है। लेकिन रुकना है। आफ्टर अंतर्कुंभ वी हैव टू होल्ड मैक्सिमम टाइम्स एज पर आवर कैपेसिटी। इफ वन एज कैपेसिटी ऑफ होल्डिंग 20 seconds, 30 seconds, 40 seconds, he has to hold, then he will be cured. यदि हम नहीं रुकते हैं, यदि मेरा कैपेसिटी 30 सेकंड रुकने के लिए, तो मैं 10 सेकंड रुकता हूँ तो इतना लाभ नहीं मिलता है। इसीलिए एज पर आवर कैपेसिटी यू हैव टू होल्ड मैक्सिमम टाइम्स फॉर द रिलीफ ऑफ हिकअप, हिचकी जिसे हम बोलते हैं, इससे हम ज़्यादा लाभ मिल जाता है। अब आपको भाई कैसे लग रहा है? थोड़ा ऐसे कर लो, इसे 2-3-4 बार करने से ठीक हो जाता है। अब थोड़ा कुछ समय बैठो, देखो कैसे लग रहा है। अरे वाह, कमाल हो गया अभी तो। वैद्य आचार्य जी, हमको तो सचमुच जादू जैसा लग रहा है। तो ये मिराकिल है, वेरी माने रामबाण है हिचके के लिए, रामबाण फॉर हिकअप ऑल्सो। तो आपका नाम क्या है भाई जी? मेरा नाम बलराम है, मैं तो नेपाल से आया हूँ। कौन सा जिला से हैं? नेपाल लुम्बिनी अंचल पड़ती है, लुम्बिनी अंचल से आया हूँ। अच्छा, मेरा चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सभी ग्रुपों को, मित्रों को फॉरवर्ड करें। इससे उन लोगों को भी फ्री ऑफ कॉस्ट में ये बीमारियां ठीक करने के लिए जानकारी मिलेगा, और बहुत अति सरल उपाय से, ईश्वर का कृपा से, ऋषिमुनि का कृपा से जरूर ठीक हो जाएंगे। सभी को ओम प्रणाम, धन्यवाद।